हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। सो आई एम बैक विथ माय अनदर एपिसोड ऑफ 2 मिनट ट्यूजडेज। सॉरी लास्ट वीक मैं कर नहीं पाया बिकॉज मैं घूमने गया हुआ था। आई वेंट टू चोपटा और फिर वहाँ से हम मंडे को वापस आए तो मैं ट्यूसडे को वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, इसलिए मैंने एक बोनस वीडियो कर डाला है आप लोगों के लिए जो मेरी रिसेंट कच्छ की ट्रिप थी। होप यू वुड हैव लाइक दैट वीडियो। तो आज हम एक बहुत ही कॉमन चीज़ डिस्कस करने वाले हैं जो मुझे लगता है कि सबके साथ हुआ होगा। मतलब हर एक बंदा जिसके पास RS है वो एक ना एक बार तो परेशान हुआ होगा कि ये क्या निकल रहा है। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स स्टार्ट। तो गाइस आज हम ये डिस्कस करने वाले हैं वेलकम बैक गाइस। आपने देख लिया होगा कि कैसे मेरी बाइक के पीछे से वो काला काला फ्लूइड निकल रहा था। तो मुझे पता है ये सबके साथ एक ना एक बार तो ज़रूर हुआ होगा। मेरे साथ तो अक्सर होता है अभी ठंडियों में, ठीक है। और इसका रीज़न मैं बताता हूँ आपको। इसका रीज़न क्या है कि अगर आपने नोटिस किया होगा तो मेरा एक पहले वीडियो मैंने डाला था जिससे पानी निकल रहा था, तो कहीं ना कहीं उससे ही रिलेटेड है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि हमारी जब ठंडियों में बाइक खड़ी रहती है बहुत टाइम के लिए, रात में 1 दिन 2 दिन आप नहीं चलाते हो, तो इसमें कंडेंसेशन हो जाता है आपके एग्जॉस्ट में। तो जो एग्जॉस्ट में जो हमारा मफलर है, जो हमारा साइलेंसर है, उसमें हो गया कंडेंसेशन, ठीक है। आपने सुबह बाइक स्टार्ट करी, आपने पाइप्स को हीटअप नहीं होने दिया और आप ऐसे ही चला के ले गए, ठीक है। तो वहाँ पर क्या होता है कि जब आप एक्सेलरेट कर रहे हो, जब आप रेव कर रहे हो, तो अंदर तो पानी है, तो कहाँ जाएगा, वो निकलेगा। तो आसपास का जितना भी साइलेंसर में कार्बन होता है या उसको सूट बोलते हैं, तो जितना भी कार्बन होता है वो सब पानी के साथ मिलके बाहर आता है, ठीक है। तो अगर आपने कभी भी देखा हो उस काले से लिक्विड को आप उठाना हाथ में और देखना, दैट इज नॉट ऑयल, ठीक है। वो ऑयल नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, बस वो मिक्सचर होता है पानी से। ऑयल जैसा वो थिक नहीं होता, इट इज़ वेरी लाइट, और पानी और कार्बन का मिक्सचर होता है, ठीक है। तो नथिंग टू वरी अबाउट इट। अगर ये है कि अगर आपका पानी जैसा है देन नथिंग टू वरी अबाउट इट। बस टेंशन उस टाइम लेना अगर आपको लगे कि ये ऑयल की तरह निकल रहा है, ठीक है। अगर ऑयल की तरह निकल रहा है दैट मीन्स आपका इंजन ऑयल बाहर लीक हो रहा है, ठीक है। टेंशन उस टाइम लेना जब ये ऑयल जैसा दिखे या थिक दिखे या इसकी विस्कोसिटी हाई दिखे, तो समझ जाना भाई कि कुछ तो गड़बड़ है, ऑयल बाहर नहीं आना चाहिए, ठीक है। एक चीज़ आप ध्यान रखिए कि अगर आप ठंडियों में कभी भी बाइक चलाते हैं तो लेट द बाइक गेट वार्म, उसका आइडियल ऑपरेटिंग टेम्परेचर पहुंच जाने दीजिए, फिर आप बाइक चलाइए। अगर आप आइडियल टेम्परेचर नहीं पहुंचने देंगे तो फिर यही होगा कि जो अंदर का मॉइस्चर होता है जब आप रेव करते हैं, ठीक है, जब आप रेव करेंगे तो बाहर आएगा। तो मैं और अच्छे से समझाता हूँ इसको। एक पॉइंट जस्ट क्लिक किया मुझे, अगर मैं इसको और अच्छे से समझाऊँ तो ऐसा समझिए कि अंदर मॉइस्चर है, ठीक है। आपने बाइक ऑन करी, आपने बाइक ऑन करते से ही आप निकल गए, ठीक है। आप चला रहे हैं 60 70 80 एक्सेलरेट कर रहे हैं, तो अंदर का जो पानी है वो तो बाहर आएगा, ठीक है। तो अंदर का पानी उस कार्बन के साथ बाहर आता है, वही आपको आपकी साइलेंसर के ऊपर दिखता है, ब्लैक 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 ब्लैक, ठीक है। अब दूसरा एस्पेक्ट, आपने बाइक ऑन करी, 2-3 मिनट के लिए छोड़ दी, चल रही है, बाइक गर्म होगी, तब आप देखिए, तब आपको वो ब्लैक वाला जो भी पानी बाहर निकलता है वो नहीं मिलेगा। बिकॉज रीज़न कि अंदर जो पानी था पाइप गर्म होने से वो इवेपोरेट हो गया, ठीक है। अब अंदर कुछ बचा ही नहीं, अंदर पानी नहीं बचा तो आपका कार्बन बाहर नहीं आ रहा, ठीक है। सो कभी कभी अगर ऐसा करो तो ठीक है, कार्बन निकलना इज ऑल्सो गुड, कंसिडर गुड। पहले ऐसा बोलते थे कि मी गो फॉर अ राइड एंड टेक सम कार्बन आउट ऑफ माई साइलेंसर, सो दैट्स परफेक्टली फाइन। टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, आराम से चिल करो। ये RS में या हर एक बाइक में होता है, जहाँ तक मुझे लगता है। मेरे पास RS है, मैं फेस कर रहा हूँ, मैंने आपको बता दिया, हर एक बाइक में ये होता होगा। तो बस इतना ध्यान रखो, जब भी आप स्टार्ट कर रहे हो तो 2 मिनट के लिए उसको छोड़ दो, उसको अपने ऑपरेटिंग टेम्परेचर तक पहुंचने दो, फिर आप जो करना है वो करो, ठीक है। और टेंशन आपको तब लेना है अगर वो जो ब्लैक वाला फ्लूइड जो निकल रहा है उसकी विस्कोसिटी ज़्यादा हाई लग रही है आपको, या ऑयल जैसा लग रहा है, या इंजन ऑयल जैसा लग रहा है, या कूलेंट जैसा लग रहा है, फिर तो भाई तुरंत सर्विस सेंटर। एक चीज़ और, आप कैसे पता करोगे ये इंजन ऑयल और कूलेंट तो नहीं है। हर रोज़ बाइक स्टार्ट करने से पहले कूलेंट का लेवल, इंजन ऑयल का लेवल, आप दोनों चेक करो। आप बाइक चलाओ, दिन भर चलाओ, अगर आपको लगता है कि वो ब्लैक मटेरियल बाहर आ रहा है,
तो चेक द इंजन लेवल, कूलेंट लेवल। अगर वो प्रॉपर मेंटेन्ड है देन देयर इज नो इशू। अगर वो मेंटेन नहीं है तो फिर आप सर्विस सेंटर ले जाओ, उसको दिखाओ, कुछ ना कुछ इशू होगा पक्का। ओके, सो दिस वाज इट गाइस। बहुत ही छोटी सी पीस ऑफ इंफॉर्मेशन थी। 2 मिनट ट्यूजडेज ऐसे ही होंगे हमारे, और आई होप यू वुड हैव लाइक दिस वीडियो। तो अगर आपको पसंद आया तो काइंडली लाइक, कमेंट, शेयर, एंड यस, इफ यू हैवंट सब्सक्राइब टू द चैनल येट देन डोंट फॉरगेट टू हिट दैट सब्सक्राइब बटन, और वो बेल आइकन भी टिंग कर देना, ठीक है। सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो, टिल देन बाय बाय।